क्रैक ऑफ द ईयर अवार्ड जो हाँ more than that. नमस्कार आम सहित आज अच्छा सारस्वत मिश्र सर जी कि सुपरवाइजर जड़े तो सी बहुत प्रोलंग ड्राइव करते तो जो रिकवरी जर्नीटा केमती थी केमती फिल कर सर रिकवरी फेज तो बहुत भल था आम बाइकर्स में स्पेशली आम लंग राइड गुड़ा करूँ किसी इंजुरीज आसे तो से मोर टे TFCC हो गोटे लिगामेंट टीयर होता तो सर पाखे आसिक टाइम लगे बट पूरा कंप्लीट रिकवर हो गला तो मतलब लगुला कि नहीं जमी किसी ना कि पेन रही बट अगेन आई हैव रिकवर्ड कंप्लीटली थैंक यू सर थैंक यू आपण माने जो भाबुले कि जो ऑपरेशन करबे हो सेटा ऑपरेशन करिया ऊपर पाई थी बहुत ही सर्च करते कोडी बस मो इवन मुंबई लोकेट कर देते कि नहीं मुंबई जाके ऑपरेशन है बोली बट सर मना कले कि नहीं सर कहले मत टिके टाइम दियो मु ही ठीक कर देबी अगेन सर ट्रू टू हिज वर्ड्स ठीक कर दी छाड़ी आपण माने जो फ्रेंड्स होते राइडर्स माने जो माने कि नियति समस्या बैक का अंटा नेक पेन सब होची तांको आपण रेकमेंड करियो ने हो श्योर मु तो कहबी इवन माने एवरी बाइकर से किछि हो न हो एटलीस्ट वीकली वंस थरे आसी कि निजे जो पोस्चर करेक्शन ना कर दवा कथा इंजरी आसु आसु न आसु बट अगेन प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर बढ़िया वीकली थरे आसी पोस्चर करेक्शन कि जहाँ भी एडजस्टमेंट्स एवडा करि देले आमे लंबा राइड्स इजीली करि परिबा इंजरीज आसी बोली थैंक यू सर थैंक यू सर